तो हेलो दोस्तों, तो आप लोगों को स्वागत है मेरे एक और नए ब्लॉग में। तो अभी दोपहर का टाइम है, तो गुड आफ्टरनून, जय जोहार, जय झारखंड। तो फ्रेंड, अभी हम लोग मेघालय से निकल करके वेस्ट बंगाल का बॉर्डर पे हैं, जिसका नाम है श्री राम बॉर्डर। तो अभी हम लोग यहाँ पे खड़ा हुए हैं फ्रेंड, ये देखिए। और अभी हम लोग खाना बना रहे हैं। तो अभी हमारा खाना में चावल चढ़ा हुआ है फ्रेंड। तो ये देखिए, अभी हमारा चावल बन रहा है और अभी सब्ज़ी बनाने का भी तैयारी चल रहा है। तो ये देखिए, अभी दिखाते हैं। ये देखिए, अभी हम लहसुन छिल रहे, इधर प्याज, अभी हम प्याज है, सो अभी प्याज छिले हैं। तो अभी और भी तैयारी करना है, टमाटर है और मिर्ची है, ये सब सारा सामान अभी जा रहे, काटेंगे वाटेंगे, उसके बाद बनाएंगे। तो आज हम स्पेशल कुछ बनाने वाले हैं फ्रेंड। तो आज हमारा चिकन करी बनेगा। तो चलिए दिखाते हैं चिकन करी कैसे बनाते हैं, उसके बाद बना के आप लोगों को दिखाते हैं फ्रेंड। तो ये देखिए, अभी हम जा रहे हैं चिकन बनाने के लिए फ्रेंड। जितना मेघालय में ठंडा था, उससे ज़्यादा गर्मी तो यहाँ वेस्ट बंगाल में है, जहाँ पे हम लोग अभी फ़िलहाल खड़ा है। क्या करें, इतना गर्मी है ही, तो खाना तो बनाना है। खाना नहीं बनाओगे तो खाओगे कैसे। तो फ्रेंड, ये देखिए, हमारा सारा मटेरियल तैयार हो चुका है। तो अब जा रहे हैं हम अब चिकन बनाने के लिए। तो आप लोग भी वीडियो में बने रहिए, तो देखिए, ताकि कैसा लगता है, कैसा बनता है। तो आप लोग भी बने रहिए। तो हम दिखाते हैं। अभी हमारा ये ऐसो देखिए, तेल गरम हो रहा है। तो तेल गरम हो रहा है, अभी तेल गरम होगा, उसके बाद हम अपना चिकन बनाने के लिए रेडी हो जाएंगे, क्योंकि सारा मसाला वसाला वगैरह सारा चीज़ तैयार करके रेडी कर लिए हैं। तो जा रहे हैं अभी हम भूनने के लिए। कि दोस्तों, अब हम प्याज डाल रहे हैं चिकन भूनने के लिए। ये देखिए, अभी हम प्याज डाल दिए हैं। तो देखते रहिए गाइस, कैसे कैसे क्या बनता है, सही बनता है नहीं बनता है। अगर नहीं बनता हो तो थोड़ा सा कमेंट करके आप मुझे बता दीजिए कि सही नहीं बन रहा है, क्या नहीं बन रहा है। तो बने रहिए। तो ये देखिए फ्रेंड, अब हमारा प्याज डला चुका है, भून रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, अभी हम बनाना चालू कर दिए हैं। तो बहुत गर्मी है फ्रेंड, और ये क्या बोले, गाड़ी में इतना गर्मी लगता है, क्योंकि तो गर्मी इधर बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात है कि तो ये देखिए दोस्तों, हमारा चिकन अभी भुना रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, अभी हमारा है तो चिकन अभी भुना रहा है। ये देखिए, अभी चिकन हमारा अभी तैयार हो रहा है। तो बने रहिए। तो इसी तरह हम अभी दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों, हम लोगों ने चिकन कड़ी खा लिया है। तो अब हम लोग यहाँ से निकलेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।